गुड मॉर्निंग फ्रेंड्स, मैं हूं धर्मेंद्र। आप देख रहे हैं ऑनलाइन फ्री स्टडी यूट्यूब चैनल। फ्रेंड्स, इस वीडियो में हम देखने वाले आरआरबी ग्रुप डी का रिजल्ट के बारे में इंफॉर्मेशन देखने वाले। फ्रेंड्स देखिए, आपको देखने के लिए मिल रहा होगा कि आपका रिजल्ट जो है 4 मार्च को आएगा। तो फ्रेंड देखिए, मैं ऑफिशियली जो है सारी इन्फॉर्मेशन इस वीडियो में देने वाला हूँ। फ्रेंड देखिए, मैंने आपको परसों भी एक वीडियो डाली थी, बोला था मैंने 4 मार्च को आपका रिजल्ट आएगा। मैंने दिखाया भी था कि आपका 4 मार्च को रिजल्ट जो आएगा वो एक्चुअल में कहाँ पर शो कर रहा है, ऑफिशियल शो कर रहा है फ्रेंड्स। और इस वीडियो में आपको एक नहीं 2 प्रूफ दूंगा, 2 साइट दिखाऊंगा जहां पर आपका ऑफिशियल रिजल्ट जो है दिखेगा। तो फ्रेंड्स, आपसे रिक्वेस्ट रहेगी, अगर आप किसी भी एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं जिसमें जीके, जीएस, मैथ, रीजनिंग, करंट अफेयर आता है, उन सभी की वीडियोस आपको अनअकैडमी और ऑनलाइन फ्री स्टडी मिल जाएगी। अनअकैडमी की जो लिंक है वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी। अगर आप पीडीएफ डाउनलोड करना चाहते हैं तो पीडीएफ डाउनलोड कर सकते हैं, जीके, जीएस, मैथ, रीजनिंग का। फ्रेंड्स, वहाँ से सारी वीडियोस को आप देख भी सकते हैं टेलीग्राम ग्रुप से, और पीडीएफ भी डाउनलोड कर सकते हैं। दोनों की लिंक, यानी कि पीडीएफ के लिए टेलीग्राम और अनअकैडमी वीडियो के लिए, वहाँ से दोनों की लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी। तो फ्रेंड देखिए, चलेंगे ऑनलाइन और मैं आपको 2 प्रूफ बताऊंगा, 2 साइडों पर लेके चलूँगा। यहाँ पर आपको साफ साफ लिखा रहेगा कि आपका रिजल्ट एक्चुअल में कब आएगा और कितने बजे आएगा, ये भी इस वीडियो में देखने वाले हैं। तो फ्रेंड्स, रिक्वेस्ट है कि वीडियो अगर आपको पसंद आती है तो लाइक कीजिएगा, इन्फॉर्मेशन आपको अच्छी लगती है तो लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा, और सब्सक्राइब नहीं किया चैनल को सब्सक्राइब करने का बेल का आइकन जरूर दबा दीजिएगा। तो फ्रेंड देखिए, हम लोग आ गए ऑनलाइन। ये है वेबसाइट, आपको दिख रही है किसकी, चेन्नई की वेबसाइट है, ठीक है। यहाँ पर पहला आपको नोटिफिकेशन दिख रहा है, सबसे ऊपर ही दिख रहा है, CEN 02/2018 लेवल 1 पोस्ट एज पर 7th CPC। तो फ्रेंड्स, यहाँ पर इम्पॉर्टेंट नोटिस लिखा हुआ है, जिसे जूम कर देता हूँ, मैं जूम करके आपको दिखा देता हूँ। लिखा हुआ है, देखिए CN 02 जो था वो हमारा क्या था, कोड था, ठीक है, किसका, जो आरआरबी ग्रुप डी का था। यहाँ पे लिखा है द लिस्ट ऑफ कैंडिडेट शॉर्टलिस्टेड फॉर PET अगेंस्ट CEN नंबर, लिखा है 02/2018 फॉर लेवल 1 पोस्ट शैल बी पब्लिश ऑन 4 मार्च 2019। पब्लिश हो जाएगा 4 मार्च 2019 को। ये है बता दिया गया है, चेन्नई की वेबसाइट हमने अभी देखी, जो कि हमने लाइव देखी, ठीक है। इसके बाद हम देखने वाले हैं और भी जो वेबसाइट है, उस पर जाकर सिकंदराबाद की वेबसाइट पर भी मैं बताने वाला हूँ आपको कि रिजल्ट को यहाँ पर भी ऑफिशियल कर दिया गया है। देखते हैं। तो देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पर लिखा हुआ है गवर्नमेंट ऑफ इंडिया है, यहाँ पर लिखा रेलवे रिक्रूटमेंट बोर्ड सिकंदराबाद, यहाँ पर लिखा हुआ है। यहाँ पर आपको देखिए नीचे देखने के लिए मिल जाएगा आपका रिजल्ट के बारे में। यहाँ पर हम चलते हैं नीचे, यहाँ पर सारी डिटेल जो है वो आपको दी हुई है, ठीक है। यहाँ पर आगे चलिए और चलते आते हैं, और यहाँ पर हम आते हैं। यहाँ पर देखिए, ये वही नोटिफिकेशन है जो अभी हमने पढ़ा था, कैंडिडेट शॉर्टलिस्टेड फॉर PT अगेंस्ट 02, ठीक है, क्या 02/2018, ठीक है। पोस्ट लेवल इन फर्स्ट पोस्ट लेवल जो है, लेवल जो है 1 शैल बी पब्लिश ऑन 4 मार्च 2019 को, 4 मार्च 2019 तो आपको दिख रहे हैं। और ये न्यू है नोटिस, जो है न्यू नोटिस है। तो फ्रेंड्स, अगर आपको ये नोटिस या इन्फॉर्मेशन आपको अच्छी लगी है, वीडियो को लाइक करने के बाद चैनल सब्सक्राइब जरूर कर दीजिएगा। फ्रेंड्स, और भी इन्फॉर्मेशन मैं देने वाला हूँ जो कि आपके एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से इंपॉर्टेंट होने वाली है। तो देखिए, मैंने आपको ऑलरेडी ये सारी चीज़ें दिखा दी थी, लेकिन फिर भी मैं आपको बताता रहता हूँ कि आपका जो फिज़िकल है वो मार्च के एंड में हो सकता है, 20 से समथिंग, ठीक है। तो जब तक आपका फिज़िकल है, आपका रिजल्ट जब तक आता है, तब तक आपको फिज़िकल के लिए तैयारी करनी है, थोड़ा सा दौड़ना है, थोड़ी सी मेहनत करनी है, और कुछ नहीं करना। देखिए, यहाँ पर मैं आपको दिखाने वाला हूँ ओवरऑल कट ऑफ। देखिए, मैंने हमेशा आपसे बोला है कि ओवरऑल कट ऑफ जो रहेगा वो इतना कम नहीं जाएगा, ठीक है, अच्छा खासा कट ऑफ ही जाएगा। जनरल का रह सकता है, ये ओवरऑल देख रहे हैं, बाकी हम जोन वाइज देखने वाले हैं। ओवरऑल देखिए, जनरल का 64, 68, OBC 57, 62, SC 48, 54, ST 46, 30, 46, 52, एक्स सर्विसन 36, 41, ठीक है, और PH हो सकता है मे बी 39, 43। थोड़ी फ्रेंड्स, जो आपका जो ओवरऑल कट ऑफ दिख रहा है वो आपके अकॉर्डिंग बनाया गया है। जितनी वीडियोस मैंने डाली थी उनका सारे कमेंट को देखकर फ्रेंड, ये जो कमेंट यहाँ पर आपको दिख रहा है, वहाँ पर ये सारी चीज़ें कट ऑफ दिख रहा है। अब हम देखने वाले हैं जोन वाइज कट ऑफ, और जोन वाइज में हम देखेंगे कि मैं आपको बोलूँगा किसका, जोन का नाम, और अनरिजर्व कैटेगरी यानी जनरल का जो है कट ऑफ बोलूँगा। तो जिसका भी जोन है वो यहाँ से स्क्रीनशॉट ले लीजिएगा, जिससे क्या जब भी रिजल्ट आएगा तो आप मैच कर सकते हैं। गुवाहाटी 56,
कोलकाता 55, सिकंदराबाद 61, चेन्नई 52, अहमदाबाद 65, अजमेर 60, इलाहाबाद 61, बिलासपुर 54, भुवनेश्वर 52। आगे चलते हैं, पटना अनरिजर्व कैटेगरी है 59, रांची 58, चंडीगढ़ 70, भोपाल 62, मुंबई 66, बेंगलोर 65 और गोरखपुर 61। तो ये जो है आपको मैंने बताया, और रिजल्ट के बारे में तो हमने बात कर ही चुके हैं। रिजल्ट आएगा 4/3/2019 को, ठीक है। तो ये रिजल्ट आएगा, और ये रिजल्ट कब तक आएगा देखिए बता दूं मैं आपको, सुबह सुबह मॉर्निंग में ये पब्लिश नहीं होगा, 10 बजे तक कैसे भी नहीं होगा, यानी कि सुबह मॉर्निंग में 10 से 11 आपको नहीं देखना है, ठीक है। 11 के बाद देखना है 2 बजे तक, ध्यान दीजिएगा, मात्र 2 बजे तक देखना है। 2 बजे के बाद अगर नहीं आता है तो आपको रात के 10:30 से 10:30 से लेकर रात के 12 बजे तक इसका वेट करना है। 10:30 इसलिए क्योंकि 10:30 पर जो है वेबसाइट लोड, अगर आपका रिजल्ट डलेगा, जितनी वेबसाइट होंगी वो सारी हैंग होना चालू हो जाएंगी। तो जितने जल्दी आप जो है आप क्लिक करेंगे, आप अपना रिजल्ट देखेंगे, उतना अच्छा होगा। क्योंकि अगर आपने 10 मिनट 15 मिनट भी लेट हो गए तो फ्रेंड्स जो है आप अपना रिजल्ट नहीं देख आएंगे। फिलहाल कम से कम मैं बता दूं कब तक नहीं, जब तक आपका वहाँ पर जो है ट्रैफिक कम नहीं आता, मतलब 2 घंटे तक समथिंग नहीं देख पाएंगे। 2 से 3 घंटे क्रैश भी आती है, वेबसाइट जो है क्रैश भी आती है, तो क्या है वो सर्वर बंद हो जाता है। तो देखिए मैं बता दूं आपको, फिजिकल जो होगा वो एंड ऑफ द मार्च के मंथ में होगा, यानी कि 20 या 22 से आपका होने वाला है, ठीक है। ओके, और जो अगर आपका डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन होता है, जो मैंने आपको कट ऑफ बताया उसके अकॉर्डिंग अगर देखें, अगर आपका कोई भी डॉक्यूमेंट है जो वेरीफाइड होना है, वीवी होना है, तो आपको पहली बात तो आपका एडमिट कार्ड आपको ले आना होगा। अगर एप्लीकेशन फॉर्म है तो वो बहुत बढ़िया है, वो भी ले जाइएगा। अब उस एप्लीकेशन फॉर्म और आपकी मार्कशीट में मैच किए जाएंगे। आपकी मार्कशीट यानी कि आपका, जैसे मान लीजिए आपने 10th की मार्कशीट से आपने फॉर्म भरा था, या फिर ITI की से भरा था, तो दोनों जो एडमिट कार्ड और 10th की मार्कशीट है उसमें चेक किया जाएगा। देखिए दोनों में चेक किया जाएगा, नेम आपका दोनों सेम है नहीं है, फादर का नेम, मदर का नेम, डेट ऑफ बर्थ, मार्क्स, पासिंग ईयर, परसेंटेज, पासिंग ईयर, और आपका जो भी मार्कशीट है, जो भी डॉक्यूमेंट है वो रिकॉग्नाइज यूनिवर्सिटी स्कूल से है नहीं है। आपका जो सर्टिफिकेट है SC ST OBC, और आपका कास्ट सर्टिफिकेट जो है, PS सर्टिफिकेट जो है, आपका NOC है, ठीक है, वो भी सर्टिफिकेट है, डोमिसाइल सर्टिफिकेट है, वो चेक किया जाएगा सही है या नहीं है, रियल है या नहीं है। आपसे रिक्वेस्ट रहेगी आप जो भी है एक अपना ID प्रूफ लेके जाइएगा, एक नहीं 2 लेके जाइएगा, आधार कार्ड, ठीक है, वोटर कार्ड, ड्राइविंग लाइसेंस, पासपोर्ट, इस टाइप का लेके जरूर जाइएगा, जिससे क्या है आपको दिक्कत ना है। आपको ये स्क्रीन पर दिख रहा है SC ST का सर्टिफिकेट, कास्ट सर्टिफिकेट फॉर्मेट दिख रहा है, जो कि 7 दिन में मैक्सिमम 7 से मैक्सिमम ज़्यादा से देखिए 15 दिन में बनकर आपके हाथ में आ जाएगा। सेंट्रल का बनवाना है, अगर देखिए ऐसा नहीं है कि यही फॉर्मेट चलेगा, कोई दिक्कत नहीं है, फॉर्मेट ठीक है, लेकिन बता दूं मैं आपको फॉर्मेट सेंट्रल का जो है वो आपको मिल जाएगा। सेंट्रल का जो फॉर्मेट है वो आप NTPC के जो नोटिफिकेशन है उसके नीचे आएंगे तो वहाँ पर मिल जाएगा। ओके, आगे देखते हैं, ये सर्टिफिकेट दिख रहा है, OBC सर्टिफिकेट फॉर्मेट दिख रहा है यहाँ पर। ओके, यहाँ पर डिक्लेरेशन फॉर्म दिख रहा है, बैकवर्ड क्लासेस के लिए यू है डिक्लेरेशन आपको करना है, ठीक है। उसके बाद इनकम सर्टिफिकेट का आपको दिख रहा है, इनकम सर्टिफिकेट यहाँ पर दिख रहा है, बहुत सिंपल फॉर्म है, ये आप भर कर स्टाम्प वगैरह लगवा लीजिएगा, कोई भी दिक्कत नहीं होने वाली है। वेरीफाई करवाना है इसको, ठीक है, और बैकवर्ड क्लासेस के लिए डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन है ये। आगे देखिए गर्ल्स के लिए बता दूं मैं आपको, कोई भी रिजर्वेशन नहीं था वहाँ पर, तो आपको गर्ल्स का कट ऑफ जो होगा सेम रहेगा, सभी के साथ में आएगा। ओके, आगे देखने वाले हैं कि आपका जो PH कैंडिडेट है उनके लिए फिजिकल नहीं होगा, उनका सीधा डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन होगा। इसके बाद देखिए बता दूं, मैंने आपको बताया था NCVT STVT जो है उनको सर्टिफिकेट ले जाना पड़ेगा, SC ST जो है उनको फॉर्मेट जो मैंने बताया था वो भी सर्टिफिकेट ले जाना होगा। आधार कार्ड या कोई भी आपका आइडेंटिटी प्रूफ है वो ले जाना होगा। ओरिजिनल डिस्चार्ज सर्टिफिकेट है वो एक्स सर्विसमैन वो है, उनको ले जाना पड़ेगा। NOC भी ले जाना पड़ेगा जो एम्प्लॉई है करंट में। और जम्मू एंड कश्मीर के अगर आप डोमिसाइल हैं तो उनके लिए जो डोमिसाइल को लिए आपको सर्टिफिकेट लगेगा, वहाँ पर आपको भी लेके जाना होगा, ठीक है। ये चीज़ें इंपॉर्टेंट है जो आपको ले जाना जरूरी है। नॉन क्रीमी लेयर से रिक्वेस्ट रहेगी 6 लाख से कम का जो है आप इनकम सर्टिफिकेट नहीं, जिससे क्या है आप अपने अनरिजर्व कैटेगरी में ना आए, जिससे क्या है कोई भी दिक्कत नहीं होने वाली है। नॉन क्रीमी लेयर और क्रीमी लेयर 6 लाख से कम का बनवा लिए, काम खत्म, कोई कुछ नहीं करने की जरूरत है, ठीक है। ओके, इसके बाद वेटिंग लिस्ट की बता दूं तो वेटिंग लिस्ट जो है 100% 300 से ऊपर का वेटिंग लिस्ट उठेगा, 300 से ऊपर का। क्यों? क्योंकि फ्रेंड्स बहुत सारे स्टूडेंट होंगे RRB RPF, RRB ELP, RRB JEE, इस
जैसे एग्ज़ाम जो हैं और भी एग्ज़ाम हुए, एसएससी जीडी हुआ है, ठीक है, एसएससी के एग्ज़ाम भी हुए हैं, बैंक के एग्ज़ाम हुए हैं, अगर उसमें निकलते हैं तो फ्रेंड ये जो जॉब रहेगी ग्रुप डी के वो डेफिनेटली छोड़ देंगे। तो 300 से 400 अगर आपकी वेटिंग लिस्ट में, मान लीजिए अगर आप वेटिंग लिस्ट में 320 या 340 या 350 वेटिंग भी आ रही है तो वेट कीजिएगा, वो क्लियर हो सकती है। ओके फ्रेंड्स, अगर वीडियो आपको अच्छी लगी है तो फ्रेंड्स वीडियो को कमेंट करके मुझे बताइएगा। वीडियो पसंद आई है तो फ्रेंड्स लाइक जरूर कीजिएगा, अगर वीडियो शेयर कर दीजिएगा। वीडियो पसंद आई तो फ्रेंड्स कमेंट करके मुझे बताइएगा कैसी लगी वीडियो। अगर चैनल सब्सक्राइब नहीं किया, सब्सक्राइब करने का बेल का आइकन जरूर दबाइएगा। थैंक यू फॉर वॉचिंग दिस वीडियो। बेस्ट ऑफ लक आपके एग्जाम के लिए।